चलो, सो वी वर डूइंग, आई वाज टेलिंग यू दैट इन केस ऑफ द ट्राइंगल्स इन विच हाइट इज मिसिंग, जैसे कि इस ट्राइंगल में हाइट नहीं है, फिर भी मैंने एरिया आपको सीधा फॉर्मूला लर्न करवा दिया, पर आपको पता होना चाहिए कि ट्राइंगल हाइट इज मिसिंग, इन दैट केस ओनली वे टू फाइंड द एरिया ऑफ द ट्राइंगल इज यूजिंग हीरोज फॉर्मूला। हीरो लोगों का ये फॉर्मूला है, जो लोग अपने आप को वाकई में हीरो समझते हैं वो कभी भी हीरोन्स फॉर्मूला के क्वेश्चन को गलत नहीं करके आएंगे, ठीक है ना। हीरोन्स फॉर्मूला का क्वेश्चन उनका हमेशा हमेशा सही होगा, राइट। चलिए, सो व्हाट इज हीरोन्स फॉर्मूला, लेट मी टेल यू। तो इनको थोड़ा रीजॉइन के लिए बोलूं, व्हाट इज हीरोन्स फॉर्मूला, लेट मी टेल यू। So, Heron's formula is area of triangle is equal to square root of S, S minus A, S minus B, S minus C. Area of the triangle is square root of S, S minus A, S minus B, S minus C. Now, the question can arise in your mind that what is this S, what is this A, and what these A, B, and C are. So let us see that for what abbreviation small s A, B and C standing for. This S is called semi-perimeter of triangle. Semi-perimeter of triangle. How to find semi-perimeter? You know, perimeter of the triangle. If you are having perimeter of the triangle, doing its half, you can find semi-perimeter. Semi-perimeter means P over 2, perimeter over 2. What are ABC? मैं साइड पे लिख देती हूँ। ABC are sides of triangle. ABC are sides of triangle. Now P by 2 का मीनिंग यहाँ पे क्या हुआ? P मतलब perimeter. आपको पता है जिस ट्रायंगल की साइड्स A, B and C हैं, उसका perimeter क्या होएगा? Sum of all sides. So you should know that for what the abbreviations A, B, C and S stands for. S is semi-perimeter. A, B, C are the sides of the triangle. Semi-perimeter means perimeter by 2. Perimeter means sum of all sides. So from here, we conclude that small s, this is what? This is A plus B plus C over 2. I'm telling you to attend the classes is very, very important. Paper is going to be in MCQ form. That is 2 from board. So, don't miss even a single class of it. Not only I'm talking about maths of any other single subject that will ruin your performance. So please mind it. So ye mara S hua. Area of triangle is square root of S, S minus A, S minus B, S minus C. That is perimeter by 2. S is perimeter by 2. That is perimeter is A plus B plus C by 2. Now this formula you already know. This is also very much known to you. This formula is a new one. Equilateral triangle ka area, direct formula you have to learn, root 3 by 4 a square. What about isosceles triangle? Isosceles triangle, the unequal side divided by 4, square root of equal side, 4 time equal side ka square minus unequal side ka square. Hanji Japji? Japji, any problem? बेटे योर वॉइस इज नॉट ऑडिबल, वॉइस इज नॉट ऑडिबल एट ऑल, माइक इज वेरिंग बट वॉइस इज नॉट ऑडिबल, चेक योर कनेक्शन, आपकी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही मेरे को, जब जी आप कुछ बोल रहे हो तो वॉइस इज नॉट ऑडिबल। चलिए, एनी हाउ, नाउ दीज टू फॉर्मुलाज दैट इज इक्विलेटरल ट्रायंगल एंड आइसोसेलेस ट्रायंगल, इसमें भी तो हाइट नहीं है, इसके भी तो हमने फॉर्मुलाज लर्न किए हैं, तो ये दो फॉर्मूलास कहाँ से आए? ये हीरोन्स फॉर्मूला से ही आए हैं। हम एक्सरसाइज में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हीरोन्स फॉर्मूला की हेल्प से हम इक्विलेटरल ट्रायंगल के एरिया एंड आइसोसेलेस ट्रायंगल के एरिया के फॉर्मूला को डेवलप कर सकते हैं, राइट। चलिए, विद दीस फॉर्मूलास इन माइंड लेट अस स्टार्ट विद एक्सरसाइज 12.1। एक्सरसाइज 12.1, एक्सरसाइज 12.1, question number first. First question of the exercise is
Traffic signal board indicate school head in an equilateral triangle with side A. Find the area. पहले मैंने इतना ही क्वेश्चन पढ़ा. एक ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड है, उसपे लिखा हुआ है स्कूल अहेड. आगे स्कूल है, अपने व्हीकल्स पे कंट्रोल कर लो और अपनी स्पीड को घटा लो. ऐसे आप सिग्नल बोर्ड्स अक्सर हम रोड पे देखते हैं. तो ये हमने एबीसी मान लिया सिग्नल बोर्ड, इसकी ईच साइड ए है. हमने इसका एरिया फाइंड करना है. ठीक है, लेट एबीसी बी द ट्रायंगल एबीसी बी द सिग्नल बोर्ड. With sides AB is equal to A, BC is equal to A, and CA is also A. This is this triangle represent the signal board with the side AB equal to A, BC equal to A, and AC equal to A. Right? We want to find its area. Height is not with us. So what we have to do? We have to apply Heron's formula as height is missing. So we'll find this area by Heron's formula. As I told you earlier, this is equilateral triangle. Iske area ka answer aapke paas root 3 by 4 a square aayega. Ye yaad rakhna. Answer for the area will be root 3 by 4 a square. Pehle bata diya maine. Nikalte hain isko hum Heron's formula se. To apply Heron's formula, we need S. So let us find S. S is sum of all sides divided by 2. That means A plus A plus A over 2. This is algebra use karo. A plus A plus A 3 times. This is 3A by 2. This is S. Right? So let us find the area. Formula for the area is square root of S. S minus A matlab first side. S minus B matlab second side. S minus C matlab third side. So you will be having area is equal to square root of putting the value S is 3A by 2. S is 3A by 2. First side is A. S is 3A by 2. Second side is also A. I am replacing the values of the sides and S. Charon ki values replace kar do. And then 3a by 2 and third side is also A. Right? So this is equal to square root of 3a by 2, taking LCM. 2 is LCM. 3a minus 2a. Here also taking LCM. 2 is LCM. 3a minus 2a. Here also taking the LCM. 3a minus 2a. So further, this is equal to square root of 3a over 2 into 3a minus 2a, a over 2. This is a over 2 and this is also a over 2. Now, these questions, they are, I just want to segregate them in two parts. Question ke solution ko. Ek to, aapne formula theek se apply kiya, teen parts mein rather. आपने फॉर्मूला ठीक से अप्लाई किया. सेकंड, आपने फॉर्मूले में वैल्यूज ठीक से रिप्लेस की. एंड थर्ड, वैल्यूज रिप्लेस करने के बाद व्हेन इट इज द टर्न ऑफ कैलकुलेशंस, वेदर यू आर डूइंग द कैलकुलेशंस प्रॉपरली और नॉट, दैट मैटर्स अ लॉट. अब स्क्वायर रूट वाली कैलकुलेशंस हमने 8th में सीखी जब हमने किया चैप्टर स्क्वायर्स एंड स्क्वायर रूट्स. आपको पता है रूट में से चीजें बाहर लेके आनी पड़ती लाई जा सकती हैं एक कंडीशन के साथ, अगर वो अंदर पेयर में है. यू सी थ्री, थ्री अंदर ही रहेगा क्योंकि इसका कोई पेयर ही नहीं है. नाउ व्हाट अबाउट एज? आउट ऑफ टू एज वन ए विल कम आउट एंड आउट ऑफ दीज टू एज वन ए विल कम आउट. मैंने न्यूमिरेटर का हिसाब किताब पहले कर लिया. दोनों ए में से एक है, दोनों ए में से एक है, थ्री नहीं आ सकता बाहर. अब नीचे का हिसाब लगाओ. आउट ऑफ टू टू इज वन टू, आउट ऑफ टू टू इज वन टू, एंड अंडर द रूट जो इन साइड द रूट क्या बचेगा, दिस विल बी थ्री. थ्री बचा तो ये बना दिस इज इक्वल टू ए स्क्वायर बाय फोर रूट थ्री. रिमेंबर इट लाइक रूट थ्री बाय फोर ए स्क्वायर. सो स्टार्टिंग में मैंने जो आपको बताया था दैट इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया रूट थ्री बाय फोर ए स्क्वायर आता है. फ्रॉम वेयर विद द हेल्प ऑफ विच फॉर्मूला
the formula for the equilateral triangle has been developed with the help of the Heron's formula. We reach to the fact that the area of the equilateral triangle, this is root 3 by 4 a square. Is it okay? Area of equilateral triangle, this is root 3 by 4 a square. So, आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है? If its perimeter is 180, what will be the area of the signal boom? अब घबराना नहीं है, अब उसने थोड़ी सी कंडीशन चेंज की है. हमारा एरिया का आंसर आ गया root 3 by 4 a square. He says perimeter is 180 centimeter. यहाँ पे centimeter square unit जरूर लिखना है. Centimeter square. 180 perimeter है, ठीक है. अब एरिया फाइंड करना है. एरिया का फॉर्मूला हम डेवलप कर चुके हैं. पेरीमीटर से हम साइड फाइंड कर लेते हैं. पेरीमीटर मीन सम ऑफ ऑल साइड्स. 180, 3a 180, a 180 ओवर 3, a इज 60. वैल्यू ऑफ a इज 60. तो हमें निकालना है कि अगर पेरीमीटर 180 है तो एरिया कितना हो जाएगा. अगर पेरीमीटर 180, साइड 60 एंड एरिया, दिस इज इक्वल टू रूट 3 बाय 4 इनटू a स्क्वायर. पुटिंग द वैल्यू root 3 by 4 into 60 square. This is root 3 by 4 into 3600. Cutting kar do. This is 900 root 3 centimeter square is the answer. 900 root 3 centimeter square. Ab ek cheez yaad rakhna. Some of the student, they are thinking, they are asking that whether this root 3's value is to be replaced or not. If in paper it is given that root 3 is 1.732, then put the value and calculate the answer. But if root 3 is not mentioned in the question, then better to leave the answer here only. Right? So this is all about the question number one. Let us start with second question. Question number second. Second question is, the triangular side walls of a flyover have been used for advertisement. हम जाते हैं, हम देखते हैं कि जो flyovers के नीचे triangular walls होती हैं, उनपे लोगों ने अपनी advertisement की होती है. हमारे यहाँ आए सीख लो, ठीक है, हमारे यहाँ आप ये वाले courses कर लो, ऐसी advertisement आपने देखी होंगी ना. तो वो triangular form में है. Sides of the wall are, so we are having a triangular wall. Triangular wall, let me mark it as ABC. Side is 22 meters, and then 120 meters. Ye side. meters. These are the sides. ठीक है? What he says? He says, first of all, the he says the advertisement yield and earning of this whatever, I don't want to read it right now. Company hired the walls for 3 months, how much rent ye wo. Hame sirf ye nikalna hai, rent ki baad mein karenge. Hum ye nikalna chahte hain ki company ko ek certain time period ke liye is wall ko apni advertisement ke liye hire karne ke liye how much money has to pay. Company ne agar is wall ko hire karna hai apni advertisement karne ke liye, तो इस वॉल को हायर करने के लिए कंपनी को कितनी मनी पे करनी पड़ेगी फॉर अ सर्टेन टाइम पीरियड, हम वो निकालना चाहते हैं. दिस इज अ सेकेंडरी थिंग. सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि इस वॉल का एरिया कितना है, क्योंकि जो मनी चार्ज की जा रही है वो एरिया के हिसाब से चार्ज की जा रही है. रुपीज 5000 पर मीटर स्क्वेयर. एक मीटर स्क्वेयर का वन ईयर का 5000 खर्चा है, वो बाद की बात है. पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से अगर खर्चा लग रहा है इस वॉल को हायर करने का, तो हमें सबसे पहले वॉल का एरिया फाइंड करना पड़ेगा. सो दैट वी कम टू नो दैट हाउ मच एरिया द वॉल इज हैविंग एंड द कंपनी इज हायरिंग. फॉर दैट वी विल राइट इन ट्राइंगल एबीसी, लेट साइड्स को लेट कर लो, ए स्मॉल बी एंड स्मॉल सी. सपोज द साइड्स, फाइंड एस सेमी पेरीमीटर, a plus b plus c over 2, and that is 122 plus 22 plus 120 over 2. So this will be
182 कैलकुलेशन साथ साथ चेक करते जाना, चेक द कैलकुलेशन साइड। हाँ जी कानिश मैम 264 नहीं आएगा? ओ सॉरी दिस विल बी 264 राइट राइट 132 कैलकुलेशन प्लीज साथ साथ चेक करते जाना, ये प्रॉब्लम होती है जब हम कर रहे होते हैं कैलकुलेशन समटाइम्स। ठीक है तो अब लिखते हैं हम एरिया, स्क्वायर रूट ऑफ एस, एस माइनस ए, एस माइनस बी, एस माइनस सी। स्क्वायर रूट ऑफ एस, एस माइनस ए, एस माइनस बी, एस माइनस सी। चलिए स्क्वायर रूट वैल्यूज पुट करें, एस इज 132, ए इज 122, एस इज 132, बी इज 22, एस इज 132 एंड सी इज 120। पुटिंग द वैल्यूज, राइट नाउ फर्दर दिस इज इक्वल टू स्क्वेयर रूट ऑफ 132, माइनस करो इसमें से 100, नहीं 10, दिस इज 10, दिस इज 110 एंड दिस इज 12। कैलकुलेशंस प्लीज डू इट वेरी माइन्यूटली, वेरी केयरफुली, सो दैट इफ इवन अ सिंगल मिस्टेक देन द सॉल्यूशन विल बी रॉन्ग। ठीक हो गई ये बात। अब एक चीज का ध्यान रखना जरा, जब भी आपने इसमें से इसको तोड़ना है, क्योंकि नंबर्स बाहर निकालने के लिए तोड़ने पड़ेंगे, तब आप इस तरह से कोशिश करो कि अगर आपके पास जीरोस बैठी है ना किसी नंबर में, जैसे ये जीरो है, उनको अलग कर लो, क्योंकि जीरोस मिलके हमें स्क्वायर रूट के बाहर आने में बड़ी आसानी करती है। तो मैंने सबसे पहले 110 को लिखा 10 × 11, तो ताकि मेरे को 2 10 मिल जाए, जहां पे जीरो बैठी उसको अलग कर लो ताकि जीरो अलग होके बाहर आ जाए बड़ी आसानी से। यहां से 10 आ गया मेरा बाहर, अंदर बचा 132 11 × 12। अब एक चीज और ध्यान में रखना, सबसे पहले बड़े नंबर को ब्रेक करो, एंड मोर ओवर एक चीज का ध्यान रखो कि अगर इस बड़े नंबर को हम इन दोनों में से किसी के फैक्टर में लिख दें तो बहुत अच्छा होगा। अगर आप 132 को 11 से डिवाइड करो, यू विल गेट इट टू बी 11 × 12। मैटर सॉर्टेड आउट, तरीका दोबारा बता रही हूँ, पहले बड़े नंबर को ब्रेक करो, अगर बड़ा नंबर छोटे नंबर के किसी भी छोटे नंबर से डिवाइड होता है उसको लिखो, आसान तरीका। 2 11s में से 1 11 बाहर, 2 12s में से 1 12 बाहर। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि नंबर्स को बाहर कैसे निकालना है। कुछ बच्चों को मुश्किल लगता है, वो सारी प्राइम फैक्टराइजेशन कर देते हैं और फिर पेयर बाहर निकालते हैं, उनको ऐसे इजी लगता है, वो सारी प्राइम फैक्टराइजेशन करके पेयर पेयर करके बाहर निकालते हैं, हार्डली मैटर्स। पर अगर आपको इंटेलिजेंटली नंबर्स को बाहर निकालना आता है तो उससे बड़ी कोई बात नहीं है। आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, 2 2 2 5 10 2 5 10 4 3 12 132 को ब्रेक कर दो, आपकी मर्जी है, मेरे को जैसे इजी मतलब लग रहा है कैलकुलेशन आई एम डूइंग इन दैट वे। बस कोई भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर ब्रैकेट में नहीं रहना चाहिए, उसको बाहर लेके आना। चलिए अब आगे पढ़ते हैं, ये तो हुआ एरिया। कॉस्ट की कैसे बात कर रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट यील्ड एंड अर्निंग ऑफ रुपीज 5000 पर मीटर स्क्वायर पर ईयर, सो हम लिखेंगे एंड कंपनी हायर्ड वन ऑफ इट्स वॉल फॉर 3 मंथ्स, हाउ मच रेंट डिड इट पे। सबसे पहले तो एडवर्टाइजमेंट वाले किस हिसाब से पैसे ले रहे हैं, हम लिखेंगे रेंट अर्नड बाय, नहीं रेंट टू बी पेड, रेंट टू बी पेड फॉर कितने मीटर स्क्वायर, फॉर 1 मीटर स्क्वायर
for 1 year. Rent to be paid for 1 meter square for 1 year square. For 1 year, देखो ₹5,000 per meter square per year. एक साल के लिए 1 meter square का पैसा देना पड़ रहा है ₹5,000. ₹5,000 per meter square per year. एक साल के लिए 1 meter square के लिए 5,000 पे करना पड़ रहा है. ठीक होगी बात. तो जो कंपनी है वो कितने मीटर स्क्वायर, पहले आप एक देखो, दोनों चीजें चेंज होंगी. ये भी चेंज होगा, एरिया भी चेंज होगा और टाइम भी चेंज होगा. टाइम हमें कितने मंथ्स के लिए कंपनी ले रही है, वॉल को हायर कर रही है 3 मंथ्स के लिए, इसलिए हमें सारा डाटा ईयर से मंथ में शिफ्ट करना पड़ेगा. तो हम लिखेंगे रेंट टू बी पेड फॉर 1 meter square फॉर 1 year मीन्स 12 months. ₹5,000. 12 months हमने, मैंने ईयर को मंथ में शिफ्ट कर दिया. अभी मैं एरिया को कुछ नहीं करूंगी, अभी मैं सिर्फ टाइम को सेटिंग करूंगी. टाइम वो 3 months के लिए हायर करना चाहता है ना. यूनिटी मेथड से पहले 1 month में आ जाओ. रेंट टू बी पेड फॉर 1 meter square फॉर 1 month. ज्यादा से कम में गए, डिवाइड बाय 12. 1 month आ गया, हमने 3 months के लिए निकाला. रेंट टू बी पेड फॉर 1 meter square फॉर 3 months. मल्टीप्लाई बाय 3. 5,000 ओवर 12 इंटू 3. Rent to be paid for 1 meter square for 3 months. This is after doing the cutting, 1250. Rent to be paid for 1 meter square for 3 months is equal to this. अब कंपनी ने एक वॉल हायर करी, उस वॉल का एरिया कितना है, 1320. So rent to be paid for 1320 meter square for 3 months. This is equal to 1320 into 1250. Multiply करो, you will get the answer. Do the multiplication, get the answer and tell me whether it is okay or not. एक बार कुछ calculation में रह जाता है, साथ साथ करो calculation, इसीलिए मैं कह रही हूँ. आंसर आपका आना चाहिए 165 साथ में 4 zeros. आ जाएगा, I think so. रुपीस. मीटर सेंटीमीटर का चक्कर तो नहीं है? नहीं, सारा कुछ मीटर में है. और अंशिया कह रही है इट्स ओके, इट्स राइट, एग्जैक्टली राइट. चलो, सो आई कैन टेक अ साइ ऑफ रिलीफ दैट कैलकुलेशंस आर ओके, राइट. चलो, सो दिस इज ऑल अबाउट द टुडेज लेक्चर. वी विल कंटिन्यू टुमारो. सो please do attend your classes, that is going to be good for you in future.